सर्वप्रथम माँ भक्ति के चरणों में नमन, मल्लनाथ जी के चरणों में नमन, स्वर्गीय भाई भोम सिंह लिखारा के चरणों में नमन। भाई मेरे आगे विराजमान पिता तुल्य बुजुर्ग, युवा शक्ति, युवा तरुणाई, युवा जोश को मेरा सलाम। मैं रविंदर सिंह, छात्र संघ अध्यक्ष, बाद में आपका भाई, आपका बेटा था। आज से 6 साल पूर्व जब मैं जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय में गया था, मैंने कभी सोचा नहीं था और ना पिछले साल तक सोचा था कि मैं चुनाव भी लड़ूंगा, राजनीति में भी आऊंगा। ये सब सौभाग्य, ये परिस्थितियां, ये सब आप सबकी उम्मीदों के ऊपर है, आप सब ने जो विश्वास जताया उसके ऊपर है। आज 36 कौम ने मुझे साथ दिया, विश्वास जताया, सबसे बड़ी चीज ये है। मैं कोई नेता नहीं हूं, मैं एक विद्यार्थी हूं। 6 साल पहले जब विश्वविद्यालय में मैं गया था, तब मुझे वहां विश्वविद्यालय में मैं किसी को नहीं जानता था। बड़े भाइयों का, रविंदर सिंह जी, कुणाल सिंह जी, सब मिले, सबका साथ रहा, आशीर्वाद रहा। हर एक परिस्थिति के अंदर मेरे साथ खड़े रहे, कंधे से कंधे मिला के चले। 5 साल के बाद जब लॉ कंप्लीट की, जाने का समय हुआ, LLM करेंगे, ठीक है, चलती रहेगी, हम कोर्ट में प्रैक्टिस करेंगे। तो मन में एक ख्याल आया, सारा जो जमावड़ा हमारे जो विश्वविद्यालय के अंदर जो फाइनल ईयर का बैच था वो निकला, तब बात चली कि चलो हम डिग्री लेके जाते रहे, विश्वविद्यालय को देंगे क्या, वापिस क्या दे रहे हैं। तो एक दूसरे की तरफ मुंह करके बैठ गए चुपचाप, सब देने को तो हमारे पास कुछ नहीं है, तो एक कुछ ना कुछ जाते हुए देना है, हमें कुछ अलग करना है। तब बात आई कि छात्र संघ चुनाव लड़ेंगे, विश्वविद्यालय का ये जो इतिहास है ये बदलेंगे, ये दशा है ये बदलेंगे, बदलेगा कौन। तब एकदम सन्नाटा हो गया। तब मुझे वो बात याद आती है कि वो कहते हैं ना, भगत सिंह तो सबको चाहिए पर अपने घर में किसी को नहीं चाहिए। सब चाहते हैं कि विश्वविद्यालय की दशा बदले, दिशा बदले, पर आगे कोई नहीं आना चाहता। सबने विश्वास जताया, भरोसा दिया कि आप आओ, चुनाव लड़ो। मेरे लिए एक सपने के बराबर था, कभी सोचा नहीं था कि चुनाव लड़ूंगा। 6 साल तक किसी स्टूडेंट का काम करवाया तो ये सोच के नहीं करवाया था कि राजनीति करें, कर्तव्य। मेरे छोटे भाई हैं, हम भी जब आए थे तब हमारा भी करवाया था। ये एक मेरे ऊपर जो एहसान है उनका, वो कहीं ना कहीं मैं उतार सकूं, ये सोच के। पर जो 36 कौम का मुझे साथ और समर्थन मिला, और मैं जब मैदान में छात्र राजनीति, पश्चिमी राजस्थान के सबसे बड़े विश्वविद्यालय के अंदर चुनाव लड़ना सबसे बड़ा टास्क होता है। जब मैदान में आया, 3-4 महीने तक मेहनत की, इतना प्यार सम्मान मिला, मैं उसके बारे में क्या बताऊंगा आपको। 36 कौम ने जो मुझे अपना बनाया, अपनापन दिया, काबिल तारीफ। पर जब बात आई टिकट की, एकदम से टिकट कट गया मेरे लिए, जैसे पांव तले जमीन खिसक गई, घबरा गया था एकदम। पर मेरे भाइयों जो मेरे साथ के थे, ग्रुप था जिन्होंने मुझे अपना बनाया था, 36 कौम के वो जो युवा मेरे साथ कंधे में कंधा मिलाकर पिछले 4 महीने से 5-6 महीने से जो मेरे साथ खड़े थे, उन्होंने बताया कि आप चुनाव लड़ो, हम आपके साथ रखेंगे। मुड़ मुड़ के देखने वालों का कभी इतिहास नहीं होता। अगर आप मुड़ के देख लिया तो फिर कभी भूल जाना कि आप छात्र संघ चुनाव में आओगे या कुछ आगे आए, चुनाव लड़ा, और 36 कौम ने जो विश्वास जताया है वो हकीकत में काबिल तारीफ है। और 57 साल का जो इतिहास बदला है वो आप सब ने बदला है। ये मेरी जीत का श्रेय आप सबको है। ये युवा शक्ति जो मालानी के आगे मेरे सामने विराजी है, ये आप सबकी जीत है, ये इस पावन धरा की जीत है। जोधपुर विश्वविद्यालय संभाग का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय, पश्चिमी राजस्थान का दूसरा जो बड़ा विश्वविद्यालय, वहां पे अगर अध्यक्ष पद के लिए मुझे अगर किसी ने बिठाया है तो आप सब ने मुझे बिठाया। और मैं हमेशा वादा करता हूं यहाँ से, इस मंच से, इस माननीय मंच से, कि हमेशा 36 कौम के लिए जो ये मुझे जिम्मेदारी दी गई है, मैं पूरे कर्तव्य के साथ, पूरी जिम्मेदारी के साथ उस चीज का निर्वहन करूंगा। मेरे बड़े भाई रविंदर सिंह जी राणावत ने जितना मुझे मोरली सपोर्ट किया, मैं कितना भी धन्यवाद दूं उनको कम है। मैं कोई नेता नहीं हूं, मुझे भाषण देने नहीं आते, बस दिल की आवाज होती है तो कभी कभी निकाल देता हूँ, लोगों को अच्छी लगती है, बातें करते हैं। जब मैं किसी चुनावी सभा में जाता था तो मैं मेरी मारवाड़ी बोलता था, लोगों को टच करती थी कि हाँ साहब। मैं कहता साहब सीमावर्ती एरिया से आता हूँ, 300 किलोमीटर दूर से, कोई सोच नहीं सकता वहां से आके यहाँ पे चुनाव भी लड़े। विश्वास जो जताया वो सबसे बड़ी चीज है। और मैं चाहता हूँ आप सब एक होकर 36 कौम को साथ में लेकर एक सशक्त युवा शक्ति बने और देश को आगे बढ़ाए। और मेरा निवेदन सभी बुजुर्गों से भी कि आने वाली युवा पीढ़ी को सपोर्ट करें, आगे बढ़ाए। कहीं ना कहीं जब नेतृत्व की बात आती है तब पीछे मुड़ के देखते हैं तो कहीं ना कहीं हाथ कम लगते हैं। तो मेरा निवेदन है इस मंच के माध्यम से कि युवाओं को ज्यादा से ज्यादा आप
सपोर्ट करें, उनको मोरली सपोर्ट दें। आज कहीं ना कहीं जब टिकट कटा तो मुझे मोरली सपोर्ट की जरूरत थी, मुझे बिल्कुल छत्तीस कौम ने जबरदस्त मोरली सपोर्ट दिया, जिसकी बदौलत यहाँ हूं। पर मैं चाहता हूं कि बाड़मेर के अंदर जो कोहिनूर हीरे हैं उनको तराशने वाले आप सब हो, आप सबको तराशें। आज जब बाड़मेर का नाम आता है तो हमारा सीना 56 इंच का हो जाता है। तो ये चीज मैं चाहता हूं कि आप आगे बढ़ाएं, सब एक होकर 36 कौम को साथ में लेकर क्षेत्रवाद जातिवाद के नाम पर जो ये जहर फैला रहे हैं, इन सब को नकार कर हम एक सशक्त युवा शक्ति को साथ में लेकर देश को आगे बढ़ाएं। जय हिंद, जय भारत।